आंवला नवमी पर देवी लक्ष्मी और आंवले का पेड़ की कथा अक्सर सुनी जाती है एक बार देवी लक्ष्मी पृथ्वी भ्रमण पर थी और उन्होंने भगवान विष्णु और शिव की एक साथ पूजा करने की इच्छा की उन्हें एहसास हुआ कि आंवले के पेड़ में भगवान विष्णु को प्रिय तुलसी और भगवान शिव को प्रिय बेलपत्र दोनों के गुण मौजूद है इसलिए उन्होंने आंवले के पेड़ को भगवान विष्णु और शिव का प्रतीक मानकर विधिवत पूजा की उनकी पूजा से प्रसन्न होकर भगवान विष्णु और शिव दोनों प्रकट हुए लक्ष्मी ने आंवले के पेड़ के नीचे भोजन बनाकर उन दोनों को परोसा और खुद भी प्रसाद ग्रहण किया जिस दिन यह घटना हुई वह कार्तिक शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि थी और तभी से ये आंवला नवमी कहलाती है इसीलिए आंवला नवमी के दिन आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर भोजन बनाया जाता है और खाया भी जाता है और आंवले के पेड़ के नीचे कनक धारा स्तोत्र भी सुना जाता है